कुछ भाई पूछते हैं हमसे कि एसी डीसी फैन के कनेक्शन किस तरह किए जाते हैं, तो मैं आपको बता दूं ये एसी डीसी फैन के कनेक्शन इस तरह किए जाते हैं कि ये इसके 220 वोल्ट एसी का सेक्शन होता है। इसमें 220 वॉट बिजली जो वापडा की आ रही हो, के इलेक्ट्रिक की आ रही हो, और लेपको की आ रही हो, जिसकी भी आ रही हो इधर लगेगी 220 वोल्ट एसी। और ये होते हैं इसके 12 वोल्ट डीसी। इसी के ऊपर आप सोलर भी लगा सकते हैं, इसके ऊपर आप बैटरी भी लगा सकते हैं। प्लस माइनस का ख्याल रखना पड़ता है, जो प्लस है वो प्लस में लगेगा, जो माइनस है वो माइनस में लगेगा। ठीक है। और ये इसका 3 पिन कनेक्टर इसके अंदर से आ रहा होता है, ये इस सूरत में, जो कि आके इसके अंदर यहाँ पे ग्रिप हो जाता है। अच्छा, कुछ भाई ये भी बोलते हैं कि फैन लगाते हैं हम किसी और कंपनी का तो वो उल्टा चलता है। अगर फैन उल्टा चल रहा है तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, चाहे किसी भी कंपनी का हो। जेटस्टेक पावर तो अपना फ़ैन आपको बिल्कुल सर्टिफिकेशन चेक के बाद देता है। इंशाल्लाह पंखा हमारा बिल्कुल सीधा चलेगा। अगर किसी कंपनी का पंखा उल्टा चल रहा हो तो आपको क्या करना है, आपने ये करना है कि नीचे के जो 3 तार आ रहे हैं ना, या ऊपर से 3 तार जो जा रहे हैं, ब्लैक तो ब्लैक के साथ लगा रहेगा। इसके अलावा रेड और ब्लू 2 तार जो होंगे, रेड ब्लू होगा या रेड येलो होगा, तो आपने क्या करना है, इन दोनों को आपस में चेंज कर देना है। अगर रेड पे येलो लगा हुआ है तो येलो को रेड पे कर देना है, और ब्लू को रेड पे कर देना है। इन दोनों को आपस में चेंज कर देना है। इस तरह आपका पंखा सीधा हो जाएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग जेटास्टेक पावर कराची।